हेलो बच्चों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि रिफ्लेक्शन एट कॉन्वेक्स मिरर। तो अगर कॉन्वेक्स मिरर है उस पर रिफ्लेक्शन कैसा होगा, उसका मिरर इमेज कैसा बनेगा, उसके बारे में मैं एक छोटा सा वीडियो आपको बताता हूँ। आप उसको ध्यान से देखो। आप जानते हो कि ये आपका कॉन्वेक्स मिरर हो गया। दिस इज योर प्रिंसिपल एक्सिस एंड दिस इज योर फोकस एंड एट द इक्वल डिस्टेंस फ्रॉम फोकस एंड पोल इट विल बी सेंटर ऑफ कर्वेचर हियर। नाउ वी हैव टू ड्रॉ रेडियोग्राम फॉर एनी ऑब्जेक्ट कैप एट अ डिस्टेंस समथिंग यू एंड व्हाट विल बी द इमेज ऑफ दिस वन वी विल सी हियर। दिस इज द फर्स्ट रेडियोग्राम दैट विल गो पैरेलल विद द प्रिंसिपल एक्सिस एंड नाउ इट विल डेविएट फ्रॉम दिस मिरर अलोंग फोकस। ओके, नाउ दिस वन इज योर फर्स्ट रेडियोग्राम। नाउ सेकेंड वन थ्रू द सेंटर ऑफ कर्वेचर, इट विल गो थ्रू द सेंटर ऑफ कर्वेचर लाइक दिस डैश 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 एंड इट विल कम हियर एंड इट विल जस्ट गो बैक। नाउ द बोथ द रेडियोग्राम आर अपीयर टू कट हियर एंड द इमेज फॉर्मेशन विल बी एट दिस पॉइंट। दिस इज योर इमेज। नाउ यू कैन सी योर इमेज। नाउ यू कैन सी योर इमेज। This image is erect. This image is erect and the nature is, it is above the principal axis. This one is virtual also. Now today I will tell you also about what is virtual image and what is real image. Just see this image and what is the nature. Now I will change the position of object and I will see another image and for that we will see that how the image is being formed there. Okay, now second one. This is your focus, this is your center of curvature. At the same distance also here focus and this here is center of curvature. Now let us draw some diagram. Why not I will put here at focus. Now see where is the diagram being formed. Okay, this one is parallel. Now it will go along focus. Now second one through the center of curvature, it will come here and it will go back. It is going some other direction and the both rays are appear to cut here and image will be formed here. Means to say in all other cases at focus, beyond focus, after focus, in all cases you will find here that image formed is erect and it is virtual and between pole and focus in all cases for a convex mirror image will be always erect and virtual. In case of concave mirror the nature was something being changed as per the position of the object, but in this one it is not happening. So now with the help of this one we can imagine that the nature of image is always erect and it is virtual. Okay, and the position of the object mirror image is between pole and focus and the size of the image is always less than that of the object. Okay, now there will be a question for you, just see that and answer that. On the screen you are seeing the question, just answer that question. The question is in which case the image formation is always erect and virtual. Just find the answer for concave lens, for concave mirror, for convex mirror, for plane mirror or for convex or plane mirror, in which cases you will find the answer. You can remind your ray diagrams that we have already drawn and you have practiced about that. Just find out. For my side, as you are knowing कि अभी हम लोगों ने देखा कॉन्वेक्स मिरर के लिए, कॉन्वेक्स मिरर में देखा कि इमेज क्या हो रहा था, हर बार इरेक्ट आ रहा था, तो केवल कॉन्वेक्स नहीं होगा उसके अलावा। जैसे कॉन्केव में आपने देखा था क्या कि उसमें इमेज उल्टा बन रहा था, एक केस था जब ऑब्जेक्ट जो है फोकस करके जा रहा था तो इमेज आपका इरेक्ट बन रहा था, बाकी सारे केसेज में इमेज क्या हो रहा था हमेशा इन्वर्टेड उल्टा बन रहा था। बाकी अभी जो मैंने केस दिखाया इसमें हमेशा इमेज क्या बनता है, सीधा बनता है। एंड द सेकेंड वन कौन सा भूल गए क्या, प्लेन मिरर, हमेशा क्या होता है ऑब्जेक्ट जैसा रहता है वैसा ही उसका इमेज भी बनता है, इन्वर्टेड नहीं बनता। तो प्लेन मिरर के लिए केस में और
हमारा इस कॉन्वेक्स मिरर केस में दोनों केस में क्या बनता है, हमारा इमेज इरेक्ट बनता है। आई होप कि आपको बात समझ में आई होगी। पेन मिरर वाला वीडियो आप चाहो तो देख सकते हो। अभी मैं आपको बता देता हूँ कि क्या है वर्चुअल इमेज एंड क्या है आपका रियल इमेज। तो वर्चुअल इमेज और रियल इमेज में बस दो डिफरेंस है। रियल इमेज में जो लाइट रिफ्लेक्ट होकर के आती है रिफ्लेक्टिंग सरफेस से, वो एक्चुअली मीट करता है, और वर्चुअल इमेज केस में जो रेज होती हैं वो अपीयर टू मीट होती हैं। एक बात। दूसरी बात कि जो किताबों में पढ़ोगे बार बार कि जो रियल इमेज होता है उसको किसी दीवार पे पा सकते हो, किसी वॉल पे पा सकते हो, और जो आपका वर्चुअल इमेज होता है वो किसी वॉल पे नहीं ले सकते। फॉर एग्जाम्पल आप मिरर में अपने आप को देखते हो, आप मिरर में अपने आप को देख रहे हो, तो आपका जो इमेज बन रहा है कहाँ बन रहा है, वो मिरर के अंदर बन रहा है। अगर आप चाहें कि आपका इमेज किसी दीवार पे बन जाए उस मिरर के हेल्प से, पॉसिबल है? मुझे नहीं लगता, नहीं पॉसिबल है। ठीक है, तो वो इमेज आप दीवार पे नहीं प्रिंट कर पाओगे, वो दीवार पे इमेज आपका नहीं बन पाएगा, वो बनेगा तो मिरर के अंदर ही बनेगा, तो वो वर्चुअल होता है। और दूसरी और जो सबसे आसान लैंग्वेज है समझने के लिए कि जब लाइट रे रिफ्लेक्ट होकर के एक्चुअली मीट करते हैं तो रियल इमेज बनता है, और जब लाइट रे अपीयर टू मीट होते हैं तो हमारा वर्चुअल इमेज बनता है। तो आपको मैं एक दो एग्जांपल के हेल्प से मैं समझा देता हूँ, उसे देखो आप। ये आपका कॉनकेव मिरर, ओके। अब आगे देखते हैं, इसमें यहाँ पे आपका रहा आपका फोकस, ये आपका रहा सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब क्या होगा यहाँ पे, अगर ऑब्जेक्ट को मैं कहीं सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रख दूँ तो जो इमेज होगा वो कैसे बनेगा, एक रे पैरेलल जाएगी और ये रे रिफ्लेक्ट होकर किधर से जाएगी, फोकस होकर जाएगी, ओके। दूसरी बात, अगर आप रे को अगर मैं फोकस से पास कराऊँ तो रे रिफ्लेक्ट होकर के आपका पैरेलल हो जाएगा। तो रे कहाँ पे मीट कर रही है, ये रे जो है आपका यहाँ पे मीट कर रही है, ये आपका इमेज बना। तो जो रे, ये वाली जो रे है जो यहाँ पे वापस आ रही है, जो रे वहाँ पे आपको वापस मिल रही है, ये जो रे है वो क्या वही रे है जो यहाँ पे गया और टकरा करके वापस आ रहा है, वही एक्चुअल रे है, अपीयर वाला नहीं है। ये भी रे गया टकरा करके वही खुद ही वो रे आ रही है, तो यहाँ पे इमेज बना, तो ये आपका रियल इमेज हो जाएगा। ये कौन सा इमेज हो जाएगा, रियल इमेज। अब बात कर लेते हैं वर्चुअल इमेज के बारे में। तो वर्चुअल इमेज जो होगा आपका क्या हो जाएगा, इसी केस में एक और इसी तरह का एक और मिरर बना करके इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ वर्चुअल इमेज के लिए। ये आपका रहा फोकस, ये रहा आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, ऑब्जेक्ट को मैंने रखा फोकस के आगे, एक रे जाएगी पैरेलल टकरा करके किधर जाएगा, ये फोकस से, ठीक है। दूसरा क्या होगा, एक रे को आप सेंटर ऑफ कर्वेचर के अलावा लेके चले जाओ, एक रे जब सेंटर ऑफ कर्वेचर के अलावा लेके जाओगे तो ये रे ऐसे जाएगी टकरा करके फिर वापस, और ये ऐसे चली जाएगी। तो ये देखो ये रे ना फैलती जा रही है, तो ऐसा लग रहा है कि ये रे कहाँ से आ रही है, ये रे उधर कहीं से आ रही होगी। और ये वाली रे कहाँ से आ रही है, ये रे लग रहा है कि उधर कहीं से आ रही होगी, ऐसे कहीं से आ रही होगी, तो ये रे लग रहा है वहाँ कहीं से आ रही है। तो ये जो रे थी टकरा करके इधर आ गई। अभी दोनों रे आपस में मिल नहीं रही हैं, ये दोनों एक्चुअली आपस में नहीं मिल रही हैं, बट ये ऐसा लग रहा है कि ये उधर कहीं दूर से आ रही हैं और यहाँ सिर्फ कहीं मिल रही होंगी, ये यहाँ पे कहीं मिल रही होंगी, एक्चुअली नहीं मिल रही, एक्चुअली अलग अलग हो गए, लेकिन अपीयर टू मीट की वहाँ मिल रहे होंगे। तो ये जो अपीयर टू मीट हो रहा है दिस इज कॉल्ड वर्चुअल इमेज, ठीक है। एक प्लेन मिरर का केस में दिखा देता हूँ आपको, ये रहा आपका प्लेन मिरर, ठीक है। यहाँ पे कोई बड़ी है, ये रही उसकी आँख। अब मैंने बताया था कि कैसे रे डायग्राम ड्रॉ करना है, यहाँ से ग्लाइड रे निकलेगी, सीधा जाएगा और टकरा करके वापस, एक रे जाएगा टकरा करके आके इसकी आँख में मिलेगा। अब ये रे तो इधर चली आई ना, और ये जो रे इधर टकरा करके इधर चली जाएगी, और ये टकरा करके इधर आ गई, लेकिन ये रे लग रहा है कहीं इधर से कहीं से आ रहा होगा, इधर कहीं से आ रहा होगा, और ये रे लग रहा है जो इधर की तरफ आ रहा है वो कहीं इधर से आ रहा होगा, क्योंकि ये रे जब इधर चला जाएगा और ये रे जब इधर चली जाएगी तो ये आपस में मिलेंगे नहीं, लेकिन लग रहा है इधर कहीं मिल रहे होंगे। वैसे बॉटम सेक्शन के लिए भी हम लोग ड्रॉ कर लेंगे,
यहाँ से भी रे कैसे जाएगी और टकरा कर कैसे आएगी, और जो रे इधर आ रही है तो लग रहा है इधर कहीं से आ रहा होगा ये रे। तो यहाँ पे जब आप इमेज ड्रॉ करते हो तो आपका कुछ इस तरह से इमेज फॉर्म हो जाता है। तो यहाँ पर भी रे लग रहा है उधर कहीं से आ रहा था, तो यहाँ पे अपीयर टू मीट हो रही है, इसीलिए सब के सब क्या है वर्चुअल इमेज है ये। और बाकी सब भाई आपने देखा, तो दिस वन वॉज फ्रॉम माई साइड रियल इमेज एंड वर्चुअल इमेज। आई होप कि आपको समझ में आया होगा, अगर समझ में आया होगा तो कमेंट सेक्शन में थैंक यू मत बोलना भूलना, और अगर नहीं समझ में आया तो आई विल ट्राई माई बेस्ट फॉर द नेक्स्ट वीडियो दैट यू कैन अंडरस्टैंड अबाउट दैट टॉपिक। ओके चलो अब अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।